कि ये एक हमारा बच्चा है, ये भी इसी साल का, ये फ्रेश 2 दांत है। तो ये भी अभी समझ लें कि ईद के बाद, मीठी ईद के बाद इंशाल्लाह ये भी कराची में होगा। ये हमारा खीरा बच्चा है, अभी 15 महीने का बच्चा है। ये अगले साल का बच्चा है। ये अगले साल का बच्चा है। हाँ, एक स्लगर बच्ची आपको तो दिखाना ही भूल गए, कोने पे खड़ी करी हुई हमने। ये हमारी स्लगर बच्ची है, ये ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए हमने लिए माशाल्लाह।